अंकल 1 किलो दाल देना। कौन सी? अरहर की, मूंग की, मसूर की, तूर की, चने की, उड़द की, सोया की? येलो वाली कौन सी आती है? अरहर की, मूंग की, चने की। मूंग की दे दो। कौन सी मूंग की? धुली बिंदुली? धुली धुली दे दो। कौन सी, खुली या पैकेट में? भैया अब इतने ऑप्शन दे दिए तो एक फोन ऑफ फ्रेंड भी दे दो ना। हेलो अम्मी। तंग कर रहे हैं मेरे को।